मेरे पास Redmi का Note 6 Pro फोन है, जो कि मेरे पास एक कस्टमर लेके आया है। हमसे पहले किसी और टेक्नीशियन से दिखवाए थे। इसमें प्रॉब्लम बताया गया कस्टमर का कि इसमें रीस्टार्ट का प्रॉब्लम है, कि कस्टमर टेक्नीशियन से सोल्व नहीं हुआ। तो हमने इसका खोल के डायग्नोस करने के बाद हमको पता चला कि इसका पत्ता कट गया है। तो पत्ता कटने के कारण निगेटिव पॉजिटिव शॉर्ट हो रहा था, इसी कारण से बार बार रीस्टार्ट हो रहा था। तो हमने इसको रिप्लेस कर दिए। इसके बाद फोन ओके है, अभी आप लोग देख सकते हैं। देखिए फोन ओके है, फोन में सब कुछ काम कर रहा है। मेरा नाम मधुसूदन कुमार है, मैं पटना बिहार से हूँ।